चलो जी। और तू काबू हमारेगा तो हमारी भी चेकिंग होगी। अबे सब लोगन की होगी। बस और दिखाओ अपने रैबट कितने पकाए जे। आ दिखाओ जी अली साहब दिखाओ किन्ने के बन गए ਤੁਹਾਡੇ रैबट। रैबट कढ़ाई बन रही। वाह जी वाह, वाह जी वाह। इंतजार कर रहे हैं। वाह जी वाह, चौधरी नाम साहब आ गए ने हुण रैबट गोश्त पकान। चलो जी चौधरी मकीर साहब तुसीं भी सीधे हो जरा। वाह जी वाह, इधर शतरंज चल रही है। क्या बात है, क्या बात है। कपड़े ला ही लीए भैन खुंग खुंग लग गई ना तो मेरा काटन का खून हो जाना भरा। चौधरी मकीर साहब इधर मुँह करो जरा। ओए मेरा गोट फार्म किधर चल गया है। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਣੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ।